यह है हॉक मॉथ कैटरपिलर, जो कि देखने में एक सांप के जैसा दिखता है। प्रकृति में कैमोफ्लाज यानी छलावरण जिंदा रहने का एक शानदार तरीका है, जिसमें ये कैटरपिलर माहिर है। एक मौत बनने से पहले हॉक मॉथ कैटरपिलर पूरी तरह से डिफेंसलेस होता है, इसलिए शिकारियों से बचने के लिए हॉक मॉथ कैटरपिलर इस तरह के का कैमोफ्लाज इस्तेमाल करता है। इसके शरीर की बनावट बिल्कुल सांप जैसी होती है। इसकी लंबी पतली बॉडी पर सांप जैसे पैटर्न और यहाँ तक कि एक सिर होता है जो हूबहू सांप के सिर के जैसा लगता है। लेकिन यह सिर्फ शो के लिए नहीं है। खतरे महसूस करते समय यह इस नकली सिर को ऊपर उठा लेता है और अपने शरीर को फुलाकर सांप के जैसी नकल करता है। ऐसा करके ये अपने कैमोफ्लाज को और भी ज्यादा रियलिस्टिक बना लेता है, जिससे संभावित शिकारी दूर हो जाते।